देश में घना प्रदेशों में हजू पण वरसादी माहौल छे। हवामान विभाग ना जणाव्या अनुसार देश में मोटा भागना राज्य में 30 सप्टेम्बर सुधी वरसाद थवानी संभावना छे। अनेक विस्तार में वीजळी पड़वानी पण शक्यता व्यक्त कराई छे। हवामान विभागे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, यूपी, बिहार सहित अन्य राज्य में पण वरसादनी संभावना व्यक्त करी छे। महाराष्ट्रना नागपुर में मोड़ी रात थी वरसाद वरसता शहर में जनजीवन ठप थयु हतु। मात्र 4 कलाक में 100 मिमी जेटलो वरसाद थता शहर ना अनेक रहेणाक विस्तारों में पानी भराया। नायब मुख्य प्रधान देवेंद्र फडणवीस पण वरसादनी स्थिति अने वरसादने कारणे थयेला जलसंग्रह अने नुकसानीनी समीक्षा करवा माटे नागपुर पहोंच्या हता। न्यूयॉर्क में योजायेली संयुक्त राष्ट्र की 78वीं महासभा में जवाब आपवाना अधिकार उपयोग करता भारत तरफ थी फर्स्ट सेक्रेटरी पेटल गहलोते जणाव्युं छे कि पाकिस्तान भारत विरुद्ध पाया विहोणा प्रोपोगेंडा फैलावा माटे आंतरराष्ट्रीय मंच नो दुरुपयोग करे छे। કેનેડાએ ખાલિસ્તાની સમર્થક હરદીપસિંહ નિજ્જરની હત્યા મુદ્દે ભારત પર કેટલાક ગંભીર આરોપ લગાવ્યા છે ત્યારે બંને દેશોના સંબંધો પણ છેલા છે। આવી સ્થિતિમાં રાષ્ટ્રીય તપાસ એજન્સી એનઆઈએ ખાલિસ્તાની સમર્થકો વિરુદ્ધ કાર્યવાહી હાથ ધરી છે। એનઆઈએ બીજા 19 બાગેડુ ખાલિસ્તાની સમર્થકોની સૂચિ જાહેર કરી છે। विदेश मंत्री एस जयशंकर न्यूयॉर्क में योजना कार्यक्रम में जणाव्यु कि विश्व में हजू पर बेवड़ा धोरणों अपनावामां आवे छे अने जे देश ने प्रभावशाली तेवो परिवर्तन ना दबाणनो प्रतिकार करे छे। अमे सौथी वधु संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में आ स्थिति जोई छे। मने लागे छे कि परिवर्तन माटे राजकीय इच्छाशक्ति ने बदले राजकीय दबाण जरूरी छे। વડાપ્રધાન મોદીએ વિડિયો કોન્ફરન્સિંગના માધ્યમથી સંબોધન દરમિયાન જણાવ્યું કે વર્તમાન માળખાકીય સુવિધાઓ 140 કરોડ ભારતીય લોકોની આકાંક્ષાઓ સાથે મેળ ખાય છે। આ નવા નવ વંદે ભારત એક્સપ્રેસ ટ્રેન દેશની નવી ઉર્જા દર્શાવે છે। વડાપ્રધાન મોદીએ મન કી બાત કાર્યક્રમના 105મા એપિસોડમાં સંબોધનમાં ચંદ્રયાન 3ની સફળ લેન્ડિંગ અને G20 સફળનું આયોજન અને મિડલ ઇસ્ટ કોરિડોર વિશે વાત કરી। પીએમ મોદીએ કહ્યું કે દિલ્હીમાં G20 સમિટ દરમિયાન ત્રિદર્શ્ય કોણ ભૂલી શકે, જ્યારે ઘણા દેશોના નેતાઓ અને મહાનુભાવોએ મહાત્મા ગાંધીને શ્રદ્ધાંજલિ આપવા માટે રાજઘાટ પર ભેગા થયા। કેન્દ્રીય મંત્રી ધર્મેન્દ્ર પ્રધાને દાવો કર્યો છે કે ભાજપ એનડીએના નેતૃત્વ હેઠળ આગામી લોકસભા ચૂંટણીમાં કુલ 150થી વધુ બેઠકો પર જીત મેળવશે। વડાપ્રધાન મોદીના નેતૃત્વમાં કેન્દ્રમાં ત્રીજી વાર ભાજપની સરકાર રચાશે। કોંગ્રેસના નેતા રાહુલ ગાંધીએ જણાવ્યું કે દેશમાં કોઈ પણ ઉદ્યોગપતિને પૂછો, જો તેઓ વિપક્ષી દળોને સમર્થન કરે છે તો તેમની શું સ્થિતિ થાય છે, જો કોઈ ઉદ્યોગપતિ વિપક્ષી દળોને ચેક લખી આપે તો તેમની સાથે કેવો વ્યવહાર થાય છે। વર્તમાન સમયમાં અમે નાણાકીય અને મીડિયા એટેકનો સામનો કરી રહ્યા છીએ। કોંગ્રેસના નેતા રાહુલ ગાંધીએ જણાવ્યું કે વન નેશન વન ઇલેક્શન થકી ભાજપ દેશનું ધ્યાન ભટકાવવા માંગે છે। દેશમાં અસમાનતા, સંપત્તિ, બેરોજગારી, સમાજમાં કેટલાક વર્ગના લોકો સાથે અન્યાય જેવા મુદ્દા પર કોઈ ખાસ ચર્ચા થતી નથી। સિલિન્ડરની કિંમત 1000 રૂપિયાને વટાવી ચૂકી છે। વર્ષ 2023ના અંત સુધીમાં યોજાનાર 5 રાજ્યોની વિધાનસભા ચૂંટણીને લઈને રાહુલ ગાંધીએ મોટો દાવો કર્યો। તેમણે કહ્યું છે કે જો યુપીએ સત્તામાં આવશે તો અમારી સરકાર તરત જ મહિલા અનામત બિલનો અમલ કરાવશે। રાહુલ ગાંધીએ મહિલા અનામતનો તાત્કાલિક અમલ થવો જોઈએ તેવી વાત કહી અને કોંગ્રેસ અનામત પ્રણાલીને તાત્કાલિક લાગુ કરવાની માંગ કરી। પશ્ચિમ બંગાળના મુર્શિદાબાદમાં કોંગ્રેસ પાર્ટીના નેતા અધિરંજન ચૌધરીએ જણાવ્યું કે મોદી સરકાર ચૂંટણી પહેલા બહાના બનાવે છે, ક્યારેક મહિલા અનામત બિલ, વન નેશન વન ઇલેક્શન સહિત મુદ્દાની વાત કરે છે। સરકાર જે પણ કરે છે તે માટે સંસદમાં હાજરી આપવું જરૂરી છે। મહિલા અનામત બિલ પર પ્રતિક્રિયા આપતા કોંગ્રેસના નેતા સુપ્રિયા સેનિતે જણાવ્યું કે પીએમ મોદીએ ક્યારે દેશમાં મનની વાત સાંભળવી જોઈએ, વડાપ્રધાન મોદી ક્યાં સુધી માત્ર પોતાના જ મનની વાત કરશે, ભાજપે મહિલા શક્તિની વાત ન કરવી જોઈએ, કારણ કે મોટા ભાગના દેશને અડધી વસ્તી તેમની સાથે દગો થયો હોય તેવું અનુભવી રહી છે।
सीपीआईएम पार्टी नेता बृंदा कराते जनावियों की संसद की कार्यवाही दरमियान भाजपा सांसद रमेश बिधुरीए समाजवादी पार्टी सांसद दानिश अली प्रत्ये जी विवादास्पद टिप्पणी करी छे ते मौखिक लिंचिंग समान छे। तेमणे कह्युं छे के जे मार्गो पर लोकोनी हत्या करवामां आवे छे तेवी ज रीते संसदमां आ घटना मौखिक लिंचिंग समान छे। लोकसभा में चर्चा दरमियान भाजपा सांसद रमेश बिधुरीए बीएसपी सांसद कुंवर दानिश अली पर असंसदीय और अभद्र टिप्पणी करी हती। सांसद निशिकांत दुबे ना पत्र बाद हवे भाजपा लोकसभा सांसद रवि किशने पण दानिश अली ने लईने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने पत्र लख्यो छे। कर्नाटकना पूर्व मुख्यमंत्री और जेडीएस पार्टी नेता एचडी कुमारस्वामी पुत्र निखिल कुमारस्वामी भाजपा वरिष्ठ नेता बीएस येदियुरप्पा ने बेंगलुरु में मळ्या। एनडीए साथ गठबंधन की सत्तावार जाहरात बाद हवे जनता दल ना नेताओं सतत भाजपा वरिष्ठ नेताओं संपर्क में छे। अरुणाचल प्रदेश ना तेजू में पुनर्विकास में करवामां आवेल एरपोर्ट उद्घाटन कर्या बाद केन्द्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधियाए जणाव्युं के प्रदेश ना लोको माटे आ ऐतिहासिक दिवस छे। 170 करोड़ मूड़ी रोकाण और 40,000 चौरस फूट क्षेत्र पर धरावता एरपोर्ट उद्घाटन कर। कांग्रेस पार्टी नेता आचार्य प्रमोदे जणाव्युं कि सनातन धर्म प्रत्ये अभद्र भाषा उपयोग करवो धर्मनिरपेक्षता में नहीं। भारत एक बिन सांप्रदायिक राष्ट्र छे। सनातन धर्म प्रत्ये विवादास्पद टिप्पणी थी करोड़ों हिंदुओं की लागणी दुभाय छे। कांग्रेस नेताए दावो कर्यो छे कि जे व्यक्ति सनातन धर्म प्रत्ये अभद्र भाषा उपयोग करे ए भारतीय होवाई शके नहीं। पूर्व नाणा सचिव सुभाष चंद्र गर्गे दावो कर्यो छे कि पीएम मोदी भारतीय रिजर्व बैंक तात्कालिक गवर्नर उर्जित पटेल की तुलना नाणा ढगला पर बैठेला साप साथ करी। सुभाष गर्गे पोताना पुस्तक वी पण मेक पॉलिसी में आ दावो करता लख्यू छे कि फेब्रुआरी 2018 की शुरुआत में तत्कालीन आरबीआई गवर्नर प्रत्ये मोदी सरकार निराश थी। चीनना जांगहू में आयोजित एशियन ओलिम्पिक्स गेम में भारतीय खिलाड़ियों ने एंट्री न आपवा भारतीय मंत्रियों में रोष जोवा मळ्यो। समग्र बाबत पर भारत सरकारे आकरी प्रतिक्रिया आपी। केन्द्रीय रमतगमत मंत्री अनुराग ठाकुरे पण तेमनी चीनना मुलाकात रद्द करी तो पूर्व खेल मंत्री किरण रिजिजुए पण कह्युं छे के चीनना आ वर्तनथी देशभरमां रोष छे। न्यूयॉर्क में मालदीव राज्य विदेश मंत्री अहमद खलीले जणाव्युं छे कि भारत आगामी 25 वर्ष में विश्व की बीजी सौथी मोटी अर्थव्यवस्था बनी जशे। भारत दक्षिण एशियन राष्ट्रों में खूब महत्व धरावे छे। भारत दक्षिण एशियन राष्ट्रों ने संबंधित पड़कारों G20 समिट और संयुक्त राष्ट्र में उठाव्या छे। चंद्रयान 3 ना विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर तरफ से हजू सुधी कोई सिग्नल मळ्या नथी। भारतीय अवकाश संशोधन संस्था इसरो ना वैज्ञानिकों सतत प्रयास करी रह्या छे। इसरो हवे विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर ने जगाड़वा माटे 6 ऑक्टोबरे आगामी चंद्र दिवस ना सूर्यास्त सुधी राह जोशे। अभिनेत्री परिणीति चोपड़ा ने आम आदमी पार्टी ना नेता राघव चड्डाए प्रभुता में पगला पड़ा है। बने लग्न बंधन में बंधाया। बने उदयपुर की होटल लीला और ताज पैलेस में शाही अंदाज में लग्न कराया। राघव चड्डाए होटल ताज पैलेस से जान लैने लीला पैलेस पहुंचा था। लीला पैलेस सुधी पहुंचेला रस्तो छे जे तड़ाव माथी पसार थाय छे। इंदौर में होलकर क्रिकेट स्टेडियम में बीजी वनडे मैच में ऑस्ट्रेलियाए टॉस जीतीने पहला बॉलिंग करवानो निर्णय कर्यो हतो। भारते पहला बेटिंग करता 50 ओवर अंते कुल 399 रन बनाव्या तो टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया ने जीतवा माटे 400 रन टार्गेट आप्यो हतो जेमा भारत ने जीत थई छे। गुजरात ने त्रीजी वनडे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की भेट मिली छे। जामनगर अने अमदावाद वच्चे दौड़नारी आ वंदे भारत ट्रेन ने पीएम मोदी वर्चुअली उपस्थित रहीने लीली झंडी बतावी। आगाउ पहली वंदे भारत ट्रेन अमदावादथी मुंबईनी वच्चे मळी चूकी छे जेमां वडाप्रधाने जाते बेसीने अनुभव कर्यो हतो। वडाप्रधान नरेन्द्र मोदी हस्ते देश में कुल 9 जेटली वंदे भारत ट्रेन की शुरूआत करवामां आवी छे। जे पैकी वधु एक वंदे भारत ट्रेन गुजरात ने आपवामां आवी छे।
વડાપ્રધાનના આ કાર્યક્રમનું જીવંત પ્રસારણ સુરતના અડાજણ સ્થિત પાલિકા સંચાલિત પરફોર્મિંગ સેન્ટર પર રાખવામાં આવ્યું હતું। छोटाउदेपुर जिला ना बोडेली खाते तारीख 27 सप्टेम्बर ना रोज वडाप्रधान नरेंद्र मोदी आवनार छे। ज्या पीएम ने विशाल जनसभा ने तैयारी चाली रही है। जेना भागरूपे बोडेली सेवा सदन की बाजू में 120 पहोड़ाई और 127 मीटर लांबो मंडप बनावामां आवी रह्यो छे, जेमां अंदाजे 50,000 करता वधु लोको बेसी सके तेवी व्यवस्था करवामां आवशे। अमदावादना राजीव गांधी भवन खाते प्रभारी मुकुल वासनिक ने अध्यक्षता में बैठक मिली। बैठक में संगठन होद्देदारों सीनियर नेताओं सहित शहर जिला प्रमुखों साथ हाजर रहा, जेमा राज्य की हाल की स्थिति और लोकसभा चूंटनी अंगे विस्तृत चर्चा करवामां आवी। गांधीनगर खाते कृषि मंत्री राघवजी पटेल अध्यक्ष स्थाने खरीफ पाकों की टेकाना भावे खरीदी करने आयोजन अंगे उच्चस्तरीय बैठक योजाई थी। आ बैठक में खेडूतों माटे महत्वनो निर्णय करवामां आव्यो छे, जेने लईने सरकार द्वारा करवामां आवेल योजनानी माहिती कृषि मंत्री आपी कह्युं छे के पाकोने टेकाना भावे आगामी तारीख 21 ऑक्टोबर थी खरीदी करवामां आवशे। राज्यनी 5 नगरपालिकाओं ने मॉडल फायर स्टेशन की सुविधा मळशे। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले आधुनिकरण फायर स्टेशनों ने सैद्धांतिक मंजूरी आपी छे। अंदाजे 36.12 करोड़ रूपयाना खर्चे जिला कक्षानी मॉडल फायर स्टेशन आ नगरोमां बनशे। सूरतना हजीरा गोठाण वच्चे गुड्स ट्रेन की नवी रेलवे ट्रेक लाइन नाखवाना विरोध में आगामी 5 ऑक्टोबरना रोज सूरत खाते 5,000 खेडूतों की महारेली आयोजन कर रेली में असरग्रस्त खेडूतों सहित दक्षिण गुजरात अन्य आगेवानों हाजरी आपशे। हवामान विभाग की आगाही अनुसार अमरेली जिला में वरसादी माहौल सर्जायो। अमरेली सावरकुंडला ग्राम्य पंथक में मेघो मेहरबान थयो। सावरकुंडला थोरड़ी आदसंग घनश्यामनगर सहित विस्तारों में वरसाद नोंधायो। अमरेली जिल्लाना कोस्टल बेल्ट में त्रीजा दिवसे वरसादी माहौल जोवा मळ्यो, जेमां सावरकुंडलाना जीरा सिमरण बोरोला चखडिया कोळिया सहित गामों में वरसाद खाबकता खेडूतों में खुशी जोवा मळी। हवामान विभाग की आगाही पगले अमरेली जाफराबाद में पड़ेला वरसाद ने कारण मछीमारों ने करोड़ों रूपया नुकसान थयुं छे। मछीमारों सूकवेल बुमला सहित मच्छी पलड़ी जता दरिया में फेंकवानो वारो आव्यो, तो माछीमारों ने सरकार वर्तर आपे तेवी मांग करी रह्या छे। उपलेटा पंथक में पण धोधमार वरसाद वर्ष्यो छे। बपोर बाद अचानक वातावरण में पलटो आवता वातावरण में ठंडक प्रसरी। धोधमार वरसाद ने पगले उपलेटाना मुख्य मार्ग पर वरसादी पाणी वहेता थया। सतत बीजा दिवसे खेड़ाना सुप्रसिद्ध यात्राधाम डाकोर में पण भादवो भरपूर छे, त्यारे त्रासरा में मेघराजानुं रौद्र स्वरूप जोवा मळ्युं। डाकोर सहित आजूबाजूना ग्राम्य विस्तारों में पण वरसादी माहौल छवायो। वरसाद ने लईने खेडूतों में पाक बगड़ी जवानी चिंता व्यापी छे। हवामान विभाग की आगाही अनुसार डांग जिल्लाना सापुतारा सहित तड़ेटी विस्तार में धोधमार वरसाद वर्ष्यो। एक कलाक सुधी चालेला सतत वरसादथी रोड रस्ता पर पाणी फरी वळ्या छे। सापुतारा स्वागत सर्कल सर्पगंगा तळाव सहित वॉकवे पर वरसादी पाणी भराया। अमदावाद में वधु एक वक्त लोपिनोज पिज्जा में बंदो मळ्यो छे, जेने लईने महानगरपालिका तंत्रे तपास हाथ धरी छे। एक युवती ऑनलाइन पिज्जा ऑर्डर कर्यो हतो अने ज्यारे पिज्जा आव्या त्यारे ते बॉक्स पर मरेलो बंदो जोवा मळ्यो, जेने लईने कोर्पोरेशन आरोग्य विभाग में फरियाद करता पिज्जा में बंदो होवानुं सामे आव्युं। अमदावादना शिक्षण बाद आरोग्य में पण सहायक प्रथा आक्षेप करवामां आव्या छे। कांग्रेस प्रवक्ता मनीष दोशीए कॉन्ट्राक्ट आधारित भर्ती अंगे कह्युं छे के कोविड बाद पण सरकार कई शीखवा मांगती नथी। गुजरातना युवाओने करार आधारित नहीं परंतु कायमी नौकरी मळवी जोईए। भावनगर जिला में खेडूतों ने विश्वास में लई अन्य व्यक्तिए लोनवाड़ा ट्रेक्टर बारोबार वेची मारी छेतरपिंडी करनार ईसम ने बलबीपुर पुलिस झड़पी पाड्यो छे।
दरण गामना वेलाभाई उर्फे वेलजी करशनभाई गमारा पासे थी 6 ट्रेक्टर बे लोडिंग वाहन कब्जे करी कार्यवाही हाथ धराई छे। सूरत में अनाज माफियाओ बेफाम बन्या छे। शहरना जनतानगर में आवेल रस्ता मावेली जे सस्ता अनाज की दुकान में गरीबों हकनु अनाज बारोबार वेचवा काळो कारोबारनो पर्दाफाश थयो। सरकारी अनाज टेम्पा में भरातु हतु जे दरमियान स्थानिकोए झड़पी पाड़ी। सूरतना मिनी बजार में रस्ता पर पड़ेला हीरा शोधवा माटे लोकोए पड़ापड़े करी तेनो वीडियो सोशियल मीडिया में वायरल थयो छे। मंदेश में आक्रोश में आवीने हीराना व्यापारीए हीरा फेंकी दीधा होवानी बात सामे आवी छे। समग्र देशभर में भादरवी सूद नौम निमित्ते परंपरागत रामदेव जी मंदिर में नेजा उत्सव उजवाय छे। त्यारे अरवली जिला सहित मोड़ासा तालुकाना देवराज राजपुर अने मोटी ईसरोल खाते आवेल आस्थाना प्रतीक एवा इच्छा पूर्ण रामदेव जी मंदिर खाते प्रथम वक्त नेजा उत्सव उजवामां आव्यो। शहरा तालुकाना नांदरबा गामे वर्षोथी चालती परंपरा मुजब जालानो मेळो भरायो। जेमां पशुपालको पोताना पशुओने बाधा आकड़ी लेवा माटे आवता होय छे। आ मेळामां नांदरबा गाम तेमज आसपासना गामना मोटी संख्यामां पशुपालको उमटी पड्या हता। बनासकांठा जिल्लाना वडगामना फतेहगढ़ गामे हिंदू मुस्लिम एकता सेवा केम्प खुल्लो मुकायो। हिंदू मुस्लिम एकता जळवाई रहे ते हेतुथी आ पहल करवामां आवी छे। अंबाजी खाते भादरवी पूनमना मेळा ने शुभ शुरुआत थई गई छे। जे जोता हवे अमदावाद थी निकळेला अने गुजरिया थी अंबाजी सुधा जता पदयात्रीओ माटे अलग अलग ग्रुपो द्वारा केम्पोनी शुरुआत कराई छे। अंबाजी जता पदयात्रीओनी यात्रा निर्विघ्न पूर्ण थाय ते माटे अनेक सेवाभावी संस्थाओ द्वारा केम्प शुरू करवामां आव्या छे। जेमां हिम्मतनगरना वक्तापुर हनुमानजी मंदिरे पण 20 वर्षथी योजातो केम्प शुरू करवामां आव्यो। सूरतमां गणेश मंडळो द्वारा माटीनी तेमज पीओपी सहितनी इको फ्रेन्डली गणेशनी मूर्ति बनावामां आवे छे। महत्वनुं छे कि कतारगाम विस्तारमां रहेता डायमंड व्यापारी अति दुर्लभ गणाता रफ डायमंडमांथी मूर्ति बनावी हती। देशभर में गणेश उत्सव की धामधूम से उजवणी करवामां आवी रही है। अनेक जगह पर गणेश पंडालों में गणेश जी की विविध प्रकार की मूर्तिओ आकर्षण केन्द्र बनी है। त्यारे अमदावाद निकोल विस्तार में आवेली एसपी जेनेसिस स्कूल में शिक्षकों और विद्यार्थियों द्वारा चंद्रयान 3 की थीम पर डेकोरेशन कराय। समग्र देश में हाल गणेश उत्सव चाली रो है। तरह अमदावाद एक एवं भक्त है कि जमनी पास गणेश जी की प्रतिमा विशाल कलेक्शन है। ख्रिस्ती धर्म पाड़ता डोनाल्ड मार्क्स पासे विघ्नहर्ता 500 થી પણ વધુ મૂર્તિઓ છે।